हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल देसी टिप्स हिंदी। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए एक बेहद ज़रूरी और लाजवाब नुस्खा लेके हाजिर हुए हैं, जो कि आज हम शहद में थोड़ा सा अदरक का रस मिलाकर किस तरह से हम काफ़ी पुरानी से पुरानी अगर खांसी है और सर्दी है, अगर आपके शरीर में कुछ कफ जमा हो गया है तो बिल्कुल आसानी से किस तरह से हम दूर करेंगे, मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, शहद से हमें विटामिन ए, सी, डी, ई, बीटा कैरोटीन, सभी बी कॉम्प्लेक्स विटामिन तथा खनिज में मैग्नीशियम, सल्फर, लोहा, कैल्शियम, क्लोरीन, पोटेशियम और आयोडीन भी मिलते हैं। शहद हमारे पूरे शरीर के लिए एक टॉनिक है। इसमें से शहद में से हमें बहुत कुछ प्राप्त होता है। शहद एक ऐसा औषधीय गुण इसमें से पाया जाता है कि जो अगर आप रोज़ाना भी अगर इसको यूज़ करते हैं इजीली, शहद को, शुद्ध शहद को, तो आपकी हेल्थ के लिए, शरीर के लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित होता है। तो आज हम दोस्तों इस वीडियो में काफ़ी पुरानी से पुरानी खांसी है, अगर आपको अगर कुछ कफ है तो उसको किस तरह से चंद दिनों में ही दूर कर सकते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको इस तरह के अदरक का कुछ रस निकाल लेना है। तो मैंने यहाँ आप देख सकते हैं अदरक का रस पहले से ही निकाल लिया है। और बाद में हमें इसमें से 1 चम्मच अदरक का जो रस है वो हम लेंगे। आप जितना इसको पी सकते हैं उतना भी आप ले सकते हैं। आप चाहे तो 1.5 चम्मच 2 चम्मच भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हमें इसमें 1.5 चम्मच, आपने जो रस लिया है अदरक का, तो 1.5 चम्मच आपको उसमें शहद भी मिलाना होगा। जितनी क्वांटिटी आपने अदरक के रस की ली है तो उतनी क्वांटिटी में आपको शहद भी मिलाना है। शुद्ध शहद से दोस्तों बहुत ही फ़ायदा होता है, क्योंकि आप देख रहे हैं ये बिल्कुल ही शुद्ध और ओरिजिनल शहद है। फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है जब तक ये घुल मिल न जाए। दोस्तों, अदरक में से हमें एंटी एलर्जी, वमनरोधी, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी प्लेटलेट, जवारनाशक, एंटीसेप्टिक और हृदय को बहुत ही फ़ायदा मिलता है। तो अगर ये दोनों एक साथ मिल जाए तो एक रामबाण औषधि तैयार हो सकती है। जब तक ये घुल मिल न जाए तब तक आपको इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से। फिर दोस्तों, अगर आपको बहुत काफ़ी पुरानी अगर खांसी है, अगर आपने काफ़ी दवाइयाँ की है और कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, तो दोस्तों सर्दी का मौसम चल रहा है, तो अगर आपको सर्दी के मौसम में बार बार खांसी और सर्दी हो रही है तो इसमें नुस्खा रामबाण की तरह वार करता है और हमारे शरीर में जो सर्दी और खांसी है उसको बड़ी आसानी से और जल्दी ही दूर करता है। इस तरह का जब ये बन जाए तब आपको इसको इजीली दिन में 2 बार यूज़ करना है। आप जब भी चाहे तब इसको पी सकते हैं। बस आपको कुछ नहीं करना। अगर 1 चम्मच शहद है तो 1 चम्मच अदरक का रस लेकर दिन में आपको मिक्स करके इसको इजीली अप्लाई करना है। ऐसा आपको सिर्फ 1 हफ्ते तक ही करना है। 1 हफ्ते में तो आपकी पुरानी भी खांसी का कहीं नामो निशान नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, ये नुस्खा आप बिल्कुल 7 दिन तक करना है। दिन में 2 बार इसको पीना है और ये पीने के बाद आप चाहे तो नॉर्मल वाटर भी ऊपर से आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो था आज का नुस्खा। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों किसी ऐसे ही नए वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, बाय।